सत श्री अकाल दोस्तों जिवें तुहानूं पता ही है कि ये कुदरती आफत जिहड़ी कि भारी बारिश होने कारण आई है। सारे पिंडां दी प्रॉब्लम आ रही है। खेत डुब रहे हैं, फसलां डुब रही हैं और लोगों के घरां 'च पानी वड़िया हुआ है। अलग अलग पिंडां चों फोन आ रहे हैं कि साडे घर ढह रहे हैं, साडियां फसलां मर रही हैं। तो कुदरती आफत आ जिसनूं इक्केदम हैंडल करना बड़ा औखा। पर मैं फिर भी असी कल दे लगे हुए संबंधित अधिकारियों नाल राबता किया हुआ और जिन्ने यतन सातों हो रहे हैं असी कर रहे हैं। और दूसरा जिहड़े साडे हरेक पिंड विच आम आदमी पार्टी के वलंटीयर ने, मैं उन्होंने भी बेनती की और इस वीडियो राही कर रहे हैं कि वध तो वध लोगों के नाल जिहड़ा है सहयोग करो। और सब तो पहला आपां घर बचाइए। जिहड़े गरीब जिहड़े कोई भी है जिसका ये बारिश कारण घर डुब रहा है, तो सब तो पहला साडी प्रायोरिटी उसका घर बचाने की है। और जितों तक हो सकता असीं फसलों भी बचाइए ताकि जिहड़ा है कुदरती आफत नाल जिहड़ा निपटिया जा सके। इन्नी की मेरी बेनती प्रवान करो। फिर भी जेकर तुहानूं कोई एमरजेंसी है तो प्लीज़ मेरे नाल फोन पर गल कर लो, तो मैं जो भी संबंधित अधिकारी जो भी कुछ कर सकते हो असीं जरूर करांगे। वाहिगुरू जी का खालसा, वाहिगुरू जी की फतेह।